we have 1 Mahavir Chakra, 11 Veer Chakra, 4 Kirti Chakras, 12 Shaurya Chakras, 56 Sena Medals, 231 President Police Medal for Gallantry, and 860 Police Medals for Gallantry so far. Over 1,520 officers and men have made supreme sacrifice at the altar of duty to maintain the integrity of the borders and to uphold the sovereignty of our motherland. Out of 1,520 martyrs, 998 have made their supreme sacrifice in the fight against militancy in the state of J&K alone, 131 in Punjab militancy, and 205 in Northeast. It is also worth mentioning that during Bangladesh Liberation War in 1971, 102 BSF officers and men led their lives for the nation. Rededicating ourselves to our motto, Jeevan Paryant Kartav, each one of promised to live and die for the nation. Sir, with your permission, now we may start the ceremonies of this today's functions. Thank you so much, sir, for your kind, humble words which have always inspired us. And we also thank our Almighty God for blessing us with the beautiful light. Ladies and gentlemen, the freedom we enjoy, the sense of security prevailing around, leading a life free of dangers of the dark shadow. We owe this to our brave martyrs who fulfilled the vows they took to fight to the last drop of blood, protecting our motherland. It is time we make their supreme sacrifice an inspiration for all by penning down their story. Our Honorable Prime Minister, Sri Narendra Modi ji, and our Honorable Union Home Minister, Sri Rajnath Singh ji, had expressed their heartfelt desire to compile the stories of courage, honor, and glory of the martyrs of the forces on 30th November 2014 during the DGP's conference in Guwahati. The book, BSF Martyrs, Legacy of Pride and Valor, is an endeavor in this direction, a testimony of their courage, and shall enlighten the present and the future generations to gain knowledge and get inspired. I would now request our Honorable Chief Guest, Sri Rajnath Singh Ji, and our Director General, BSF, Sri D.K. Pathak, to unveil and release the book, BSF Martyrs, The Legacy of Pride and Valor. Faith defines their deeds. Fire in their hearts makes them lead. Cruel may be death, but they do not fear to bleed. Today we salute such brave hearts. They may not be with us, but they will always be a part, a precious part of our lives. Deviyo tatha sajjano, Maniya Pradhan Mantri ji va Grih Mantri ji ki ichha ke anurup, Seema Suraksha Bal dwara DGBSF Shri D.K. Pathak ke margdarshan mein sankalit BSF Martyrs, A Legacy of Pride and Valor namak yah pustak apne aap mein un veer shaheed seema prahariyon ki daastan ko sajoye hai jinhone seema suraksha bal ke sthapna se lekar aaj tak desh ke khatir apne pranon ka utsarg kiya hai. Samast prahari parivar va deshvasi unki shahadat ko salute karte hain, unke prati kritajj hain. Yun to seema prahariyon ki veerata ki anginat kahaniyan itihas ke pannon mein darj hain, और उन्हीं में से एक दास्तान है कश्मीर घाटी में बीएसएफ द्वारा अगस्त 2003 में किया गया एक वीरतापूर्ण यादगार ऑपरेशन, जिसमें पार्लियामेंट अटैक का मास्टरमाइंड और घाटी में आतंक का पर्याय बने जैश ए मोहम्मद के खूंखार आतंकवादी सरगना गाजी बाबा को सीमा प्रहरियों ने मौत के घाट उतार दिया था. आइए देखते हैं इसी ऑपरेशन पर बनी और सीमा प्रहरियों के वीरता की कहानी को बयां करती एक लघु फिल्म ऑपरेशन गाजी बाबा. 27 अगस्त 2003 को श्रीनगर के लाल चौक में हुआ आत्मघाती हमला महज एक आत्मघाती हमला नहीं बल्कि एक चेतावनी थी. श्रीनगर में पहली बार होने वाली मुख्यमंत्रियों के सम्मेलन के आयोजन के लिए जिसे तत्कालीन प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी का साहसिक कदम माना जा रहा था. खबर ये भी थी कि ये धमाका दहशतगर्दों ने न सिर्फ घाटी में अपनी मौजूदगी दर्ज कराने के लिए किया था बल्कि उनके इरादे इससे एक कदम आगे बढ़कर ऐसे ही धमाके सम्मेलन के दौरान और सम्मेलन के फौरन बाद करने के भी थे. दुनिया का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने का ये मौका वो खोना नहीं चाहते थे.
मगर उनके इरादों और ख्वाबों के सामने एक चट्टान खड़ी थी, देश के सीमा प्रहरियों की। कहीं भी कभी भी कुछ भी कर गुजरने के संकल्प में बंधे सीमा सुरक्षा बल के जांबाजों ने न सिर्फ दहशतगर्दों के इन मंसूबों को ध्वस्त किया, उनके ख्वाबों को धूल चटाई, बल्कि इन मंसूबों को बनाने वाले राणा ताहिर नदीम उर्फ शाहबाज खान उर्फ गाजी बाबा के घर में घुसकर उसी के सीने पर अपनी फतेह का झंडा भी लहराया। ये राणा ताहिर नदीम उर्फ शाहबाज खान उर्फ गाजी बाबा कोई मामूली दहशतगर्द नहीं, बल्कि घाटी में जैश ए मोहम्मद का चीफ ऑपरेशन कमांडर था। ये वो दहशतगर्द था जिसने न सिर्फ जम्मू और कश्मीर असेंबली और फिर पार्लियामेंट पर हमले की साजिश रची और उसे सरंजाम दिया, बल्कि हिंदुस्तानी जहाज को हाईजैक कर कांधार ले जाने की साजिश में भी शामिल था। भारतीय सुरक्षा बलों के इतिहास में स्वर्ण अक्षरों में दर्ज ये शौर्य गाथा न सिर्फ सीमा प्रहरियों के हौसले, वतन पर मर मिटने के जज्बे और दिलेरी का सबूत है, बल्कि मरते दम तक कर्तव्य पर डटे रहने के संकल्प का प्रमाण भी है। घटना चक्र की शुरुआत सीमा सुरक्षा बल के सजग प्रहरियों द्वारा 28 अगस्त 2003 को श्रीनगर में 61वीं बटालियन की एक मोबाइल पेट्रोलिंग के दौरान अंसार भाई की गिरफ्तारी से हुई। अंसार भाई की गिरफ्तारी ने न सिर्फ एक बड़े आत्मघाती हमले को टाल दिया, बल्कि इसकी तुरंत और सिलसिलेवार तफ्तीश ने बल के जांबाजों को सुराग दिया एक बहुत बड़ी कामयाबी का। घाटी में जैश ए मोहम्मद के चीफ ऑपरेशन कमांडर गाजी बाबा की मौजूदगी का ये एक रोंगटे खड़े कर देने वाला सुराग था। बिना एक पल गवाए 61वीं और 193वीं बटालियन की ऑफिसर्स द्वारा एक जॉइंट ऑपरेशन प्लान किया गया। सीमा प्रहरियों का खुफिया तंत्र हरकत में आया और सुबह होते ही कुकरनाग से दहशतगर्दों के लिए तहखाने बनाने वाले राज मिस्त्री को उठा लिया गया। उसकी निशानदेही और खबरों की सिलसिलेवार कड़ियां सीमा प्रहरियों को ले गई श्रीनगर के नूर बाग इलाके के एक ठिकाने पर। गाजी बाबा के लगातार अपने ठिकाने बदलने की खबरों के बीच श्रीनगर की तंग गलियों के बीच घनी आबादी में ऑपरेशन को अंजाम देना बल के जांबाजों के लिए एक बड़ी चुनौती थी। बेहद एहतियात के साथ ऑपरेशन को अंजाम दिया गया। उनके पास से भारी मात्रा में हथियार और गोला बारूद बरामद हुआ और इसी के साथ घाटी में दहशतगर्दों की रीढ़ की हड्डी टूट गई। इस बेमिसाल शौर्य गाथा को रचने वाले सभी जांबाजों को पदकों से सम्मानित किया देश ने। अपनी स्थापना के 50 वर्षों में सीमा प्रहरियों के सीनों पर टंगे एक पद्म विभूषण, दो पद्म भूषण, एक परम विशिष्ट सेवा मेडल, एक महावीर चक्र, 4 कीर्ति चक्र, 7 पद्मश्री, 1 अति विशिष्ट सेवा मेडल, 11 वीर चक्र, 12 शौर्य चक्र, 231 राष्ट्रपति के वीरता के पुलिस पदक, 56 सेना मेडल, 12 विशिष्ट सेवा मेडल, 870 वीरता के पुलिस पदक, 1 उत्तम जीवन रक्षा पदक, 4 जीवन रक्षा पदक और 43 प्रधानमंत्री के जीवन रक्षा पदक। सिर्फ पदक ही नहीं बल्कि शौर्य गाथाएं हैं जो रची हैं इन सीमा प्रहरियों ने देश की सुरक्षा में अपनी जान पर खेलकर। इस फिल्म ने हमारे समक्ष सीमा सुरक्षा बल की वीरता की अनेक गाथाओं में से एक अहम पहलू को हमारे सामने रखा, जिसे देखकर एक बार फिर हम गर्व से रोमांचित हो उठे और हमारे सर अपने वीर शहीदों के प्रति श्रद्धा से झुक गए। और अब हम माननीय मुख्य अतिथि महोदय से वीर प्रहरियों के सम्मान व पदक अलंकरण को प्रारंभ करने की अनुमति चाहते हैं। DGBSF श्री DK पाठक से स्वाग्रह निवेदन है कि वे मुख्य अतिथि महोदय की अगवानी करें। कीर्ति चक्र विजेता बहादुर अधिकारी श्री नरेंद्र नाथ धर दुबे DIG नाउ डेपुटेशन टू NIA। मरणोपरांत
शौर्य चक्र से अलंकृत वीर प्रहरी कांस्टेबल बलबीर सिंह की बहादुर धर्मपत्नी श्रीमती सुशीला कंवर। कृतज्ञता स्वरूप स्मृति चिन्ह के साथ साथ 50,000 रुपए की सम्मान राशि भी स्वीकार करती हैं श्रीमती सुशीला कंवर। प्रेसिडेंट्स पुलिस मेडल फॉर गैलेंट्री तथा पुलिस मेडल फॉर गैलेंट्री से विभूषित अधिकारियों व प्रहरियों में श्री के श्रीनिवासन आईजी रिटायर्ड, श्री सीपी त्रिवेदी डीआईजी, श्री एमआर बिनुचंद्रन डिप्टी कमांडेंट रिटायर्ड, श्री हिमांशु गौर डिप्टी कमांडेंट, एएसआई कुलदीप सिंह, हेड कांस्टेबल राजेश सिंह भदौरिया, हेड कांस्टेबल ओमबीर सिंह, हेड कांस्टेबल मानिक चंद्रनाथ, मरणोपरांत उत्तम जीवन रक्षा पदक कांस्टेबल इमरान खान 45 बटालियन मरणोपरांत। पदक प्राप्त करने आ रही हैं स्वर्गीय कांस्टेबल इमरान खान की धैर्यशील माता श्रीमती राबिया बेगम। उत्तम जीवन रक्षा पदक के साथ साथ सीमा प्रहरी बीमा योजना की 10 लाख रुपए की राशि भी स्वीकार कर रही हैं श्रीमती राबिया बेगम। और अब सराहनीय सेवाओं के लिए पुलिस पदक, जो कम से कम 15 साल या उससे अधिक लगातार सराहनीय सेवा प्रदान कर पुलिस मेडल फॉर मेटोरियस सर्विस से सम्मानित हुए हैं। डॉक्टर भगवान राम मेघवाल आईपीएस आईजी राजस्थान फ्रंटियर, श्री राजेंद्र प्रकाश सनवाल डीआईजी फ्रंटियर हेडक्वार्टर कश्मीर, श्री परशोत्तम सिंह धीमान डीआईजी फोर्स हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली, और इसके साथ ही पदक अलंकरण संपन्न होता है। और अब माननीय मुख्य अतिथि महोदय अपने आशीर्वचनों से हम सभी को अनुग्रहित करने की कृपा करेंगे। डायरेक्टर जनरल बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स श्री डी के पाटिल जी और सारे पैरामिलिट्री फोर्सेस के डायरेक्टर जनरल्स, सभागार में उपस्थित सभी बहादुर अधिकारियों, जवानों, देवियों एवं सज्जनों, कुछ क्षण ऐसे होते हैं जो कि भावुक बना देते हैं, कुछ क्षण ऐसे होते हैं जो कि एक जोश और उमंग भी पैदा करने का काम करते हैं। जिस समय हमारे बहादुर जवानों की पत्नियों को मैं सम्मानित कर रहा था, उनका अलंकरण कर रहा था, स्वाभाविक रूप से मैं भी भावुक हो रहा था। लेकिन ऐसे बहादुर जवान जिन्होंने कि बहादुरी के साथ विजय हासिल की है, उनको अपने सामने प्रत्यक्ष देखकर मैं अपने को भी गौरवान्वित महसूस कर रहा था।
मैं अपना सौभाग्य मानता हूं कि ऐसे बहादुर अधिकारियों और जवानों के इस अलंकरण समारोह के कार्यक्रम में मुझे उपस्थित होने का अवसर प्राप्त हुआ है। मनुष्य अपने जीवन में विभूषित हो सकता है तो अपने कृतियों के माध्यम से विभूषित हो सकता है। कभी कभी किसी का कद बढ़ाने के लिए भी उसकी प्रशंसा की जाती है। मैं सोच रहा था कि मैं तो पद पर हूं, लेकिन पद पर लंबे समय तक भिन्न भिन्न जिम्मेदारियों का निर्वाह करते हुए जो मैंने महसूस किया है, वह भाव आपके समक्ष व्यक्त करना चाहता हूं। इस हकीकत को मैं समझ चुका हूं, पद पर होने के कारण किसी व्यक्ति का कद नहीं बड़ा हो सकता है। व्यक्ति का कद यदि बड़ा होता है तो उसकी कृतियों के कारण बड़ा होता है। वर्ड्स के कारण नहीं बल्कि डीड्स के कारण उसका कद बड़ा होता है। मैं अपने बहादुर अधिकारियों और जवानों को कहना चाहता हूं, और जो शहीद हो गए हैं उन शहीदों की आत्माओं को भी मैं संदेश देना चाहता हूं, भले ही आपका पद बड़ा ना हो लेकिन आपका हमसे भी कद बड़ा है। यह मैं सहज रूप से इसे मैं स्वीकार करता हूं। बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, यह फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस इस रूप में जानी जाती है, लेकिन हमसे यदि कोई पूछे कि आप फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस के बजाय भी इसे कुछ कहना चाहेंगे, तो मैं ये कहूंगा कि लाइन के पार से यदि गोली चलती है तो लाइन को क्रॉस भी करती है, किसी की सीने में भी चुभ सकती है, लेकिन लाइन की जगह यदि वाल हो, दीवाल हो, क्योंकि पुराने जमाने में आपने देखा होगा, कई देशों के इतिहास का यदि आपने अध्ययन किया होगा, तो अपने देश की सीमाओं की सुरक्षा के लिए लोग दीवाल बनाते थे, बड़ी बड़ी दीवालें खड़ी किया करते थे। तो मैं अपने जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के अधिकारियों और जवानों का जो परफॉर्मेंस रहा है उसे देखते हुए मैं इसे केवल फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस के रूप में ही इसे नहीं पुकारना चाहता हूं, बल्कि इसे फर्स्ट वॉल ऑफ डिफेंस के रूप में अपनी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स को मैं पुकारना चाहता हूं। गोली अपने सीने पर तो झेल लेते हैं, लेकिन गोली सीमा पार करने न पाए और किसी निर्दोष नागरिक की जान न जाने पाए, इसकी वह भरपूर कोशिश करते हैं। और मैं इस हकीकत को भी जानता हूं, एक सेंस ऑफ सेक्रीफाइस यह कैसे पैदा होती है? सेंस ऑफ सेक्रीफाइस उसी के अंदर पैदा हो सकती है जिसके अंदर सेंस ऑफ प्राइड होगा, सेंस ऑफ नेशनल प्राइड होगा, उसी के अंदर एक सेंस ऑफ सेक्रीफाइस पैदा हो सकती है। नहीं तो दूसरे, जिसके अंदर सेंस ऑफ प्राइड नहीं है उसके अंदर सेंस टू सेक्रीफाइस यह कभी भी पैदा नहीं हो सकती। तो आपके अंदर एक सेंस ऑफ प्राइड है, इस हकीकत को भी मैं जानता हूं। कितनी कठिन परिस्थितियों में काम करना पड़ता है, केवल पढ़ने के बाद और सुनने के बाद ही, यह अपने उद्गार आपके सामने व्यक्त नहीं कर रहा हूं। भारत बांग्लादेश की सीमा पर भी जाने का मुझे अवसर प्राप्त हुआ है, कई हमारे बॉर्डर आउटपोस्ट BOPs वहां भी जाने का अवसर प्राप्त हुआ है। कच्छ भी मैं गया था, अटारी भी मैं गया था, भारत बांग्लादेश की सीमा पर भी गया था जो कि पश्चिम बंगाल से लगी हुई सीमा है, वहां भी गया था, BOPs पर भी मैं गया था। और कक्ष में तो BOPs की हालत मैंने यह देखी, जैसे लगता है कितनी कठिन परिस्थितियों में, कई दिनों तक स्नान करने के लिए उन्हें पानी नहीं मिलता है, मच्छर काटते हैं, बाहर से यदि उनके लिए भोजन आ गया तो भोजन उन्होंने कर लिया, विलंब हो गया तो उससे भी उनकी सेहत पर कोई असर नहीं पड़ने वाली है। इतना ही नहीं कि फ्लोटिंग BOPs को भी हमने देखा है, सुंदरबन में जाकर फ्लोटिंग BOPs को भी हमने देखा है। सारे लोग, जैसे लगता है कि हमारे बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के जवान जो BOPs पर काम कर रहे हैं उन्होंने उसे अपना घर मान लिया हो। और खाटलांग जो एक BOP है वहां की सीढ़ियों पर लिखा हुआ है, होम अवे फ्रॉम होम, यही लिखा है ना, होम अवे फ्रॉम होम, यह हमारा घर है लेकिन हमारा घर इस घर से दूर है।
वो कैसी यह प्रखर स्वाभिमान की भावना उनके अंदर है जो उन्हें काम करने के लिए प्रेरित करती है। मैं व्यक्तिगत रूप से यह मैं महसूस करता हूं, बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट जितनी तेजी के साथ होना चाहिए था वह बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट नहीं हो पाया। बहुत कुछ करने की जरूरत है, बहुत कुछ हुआ है लेकिन बहुत कुछ अभी करने की जरूरत है। और कई बीओपीज बनाने के लिए, कई बॉर्डर्स की फेंसिंग के लिए, फ्लड लाइटिंग के लिए भी धनराशि हम लोगों ने मुहैया कराई है और काम इस समय चल रहा है। और हमारी तो कोशिश यही है कि जल्दी से जल्दी बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर को हम कैसे डेवलप करें, इसके लिए पूरी ताकत लगाकर हम लोग अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं। तो आज के अवसर पर मुझे इससे ज्यादा कुछ नहीं कहना था, क्योंकि मैं जानता हूं कि आपको कहने की कोई जरूरत नहीं है। जय हिंद का उद्घोष करके सीमाओं पर आप केवल अपने साथ लड़ने वाले जवानों को ही रोमांचित नहीं करते हैं, बल्कि समस्त भारतवासियों को आप रोमांचित करने का काम करते हैं। भारत का तिरंगा झंडा फहराकर केवल साथ लड़ने वाले जवानों को ही आप रोमांचित करने का काम नहीं करते हैं, बल्कि सारे हिंदुस्तान को रोमांचित करने का काम आप करते हैं। मैं इस हकीकत को जानता हूं, मैं जानता हूं कि किन कठिनाइयों से आपको गुजरना पड़ता है, लेकिन कुछ फैसले गृह मंत्रालय के स्तर पर हमने किए हैं अपने अधिकारियों के लिए भी, अपने बहादुर जवानों के लिए भी, लेकिन मैं समझता हूं कि कुछ न कुछ निर्णय बहुत ही जल्दी यह हो सकेगा, ऐसा मेरा विश्वास है। मैं अपने सारे बहादुर जवानों को हृदय की गहराइयों से बधाई देता हूं, उन्हें अपनी शुभकामनाएं भी देता हूं, और जो शहीद हुए हैं भारत की सीमाओं की रक्षा करते हुए, उनकी शहादत को मैं सलाम करते हुए अपना निवेदन समाप्त करता हूं। हम आपके हौसले से भरे आशीर्वचनों के लिए अति अति आभारी हैं।